तो इंडिया में जब बात आती है ऑफ रोडिंग की तो सबसे पहले आपके मन में कौन सी गाड़ी आएगी? आई एम प्रीटी श्योर कि आपने थार सोची होगी। तो इस वीडियो में देखिए कि थार बहुत इजीली ऑफ रोडिंग कर रही है, लेकिन उसके साथ एक और गाड़ी चल रही है जिसका इसके साथ दूर दूर तक कोई भी कंपटीशन नहीं है, और वो है मारुति स्विफ्ट। तो आप देख सकते हो कि इतने ज़्यादा कीचड़ में 2 थार गाड़ियाँ हैं और उसके बीच में एक मारुति की स्विफ्ट घूम रही है ऑफ रोडिंग करती हुई। रील बनाने के लिए स्टंट करने का ट्राई कर रहे हैं और गाड़ी की विंडो से ऐसे बाहर निकल के आगे तिरंगा झंडा लगा के। आई एम नॉट श्योर ये क्या प्रूव करना चाहते हैं, बट दिस इज नॉट सेफ एट ऑल। तो अगर आपको ऑफ रोडिंग करनी ही है तो आप ऐसी गाड़ी लो जो कि ऑफ रोडिंग करने में ज़्यादा कैपेबल है, ना कि ऐसी गाड़ी जो कि एक फैमिली कार है और रोड पर चलाने की है, ना कि ऑफ रोडिंग करने की। तो स्विफ्ट में आई थिंक ऑफ रोडिंग करना थोड़ा डेंजरस भी हो सकता है, तो बी केयरफुल। थैंक यू।